गाइस, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो आज हमारे किचन में बहुत ही छोटी सी वीडियो डलने लगी है, जो कि है ग्रीन चिली। मिर्चों में जाएंगे हम मसालों में, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने प्लेट ले लिया और मिर्चों को हम लंबी लंबी तरीके से कट करेंगे। इसी तरह हम अपनी सारी मिर्ची कट कर लेते हैं। तो मिर्ची हमने अपनी सारी अच्छी तरीके से कट कर ली है। तो यहाँ पे हमने नॉन स्टिक का पैन लिया, जिसमें हमने ऑयल ऐड किया। अब हम इसके अंदर 1 टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया। अब हम इसके अंदर मिर्ची ऐड कर देंगे अपनी, और अब इन्हें अच्छे से पकाएंगे। तो मिर्ची हमारी तैयार हो चुकी है, तो हम इसे प्लेट में निकालें।